नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लव योर हेल्थ में फिर एक रेमेडी के साथ। समस्या है, इसके अलावा इस मौसम में सबसे ज्यादा समस्या होती है वो है गले और छाती में बलगम बनने की। बलगम होने से न केवल सांस लेने में तकलीफ होती है बल्कि ये अपने साथ और भी बहुत सी परेशानियां लेकर आता है। लोग इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए कई तरह की दवाओं और सिरप का सेवन करते हैं, लेकिन इनसे जल्दी फर्क महसूस नहीं होता। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप अलग अलग रेमेडी जो आपके कफ को जल्द से छुटकारा पा सकेंगे। पहली रेमेडी है शहद और नींबू। शहद और नींबू, 1 चम्मच में ऑर्गेनिक शहद और 2 टेबलस्पून नींबू का रुपए मिलाकर पिएं। ये आपके गले को आराम पहुंचाता है और कफ की समस्या से दूर रखता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण पाए जाते हैं। नींबू में विटामिन सी की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो आपके गले को तुरंत आराम पहुंचाएगा। दूसरी रेमेडी है काली मिर्च। काली मिर्च हल्की तीखी और स्वाद में कड़वी होती है। ये इसे वात दोष को समाप्त करने के लिए आयुर्वेद में चमत्कारी औषधि मान जाता है। ये कफ बलगम को समाप्त कर देती है। काली मिर्च में पाइपरलैंगमाइन पीएल नामक रासायनिक तत्व पाया जाता है। इसमें हमारे शरीर में ये एंजाइम के बनने को रोकती हैं। शरीर में बनने वाले एंजाइम खांसी और इसके इन्फेक्शन को बढ़ाते हैं जो कफ का कारण बनता है। रोजाना 1 कप 20 दाने काले मिर्च के उबाले और फिर इसमें शहद डालकर पी लें। तीसरी रेमेडी है अंगूर का जूस। अंगूर कई बीमारियों में फायदेमंद होता है, जिसमें हेरोस्टेल्विन नामक पदार्थ पाया जाता है जो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। अंगूर में एक एक्सपेक्टोरेंट होता है जो छाती और फेफड़ों से बलगम निकलने में सहायक होता है। छाती में जमा कफ निकलने के लिए अंगूर के जूस में 2 चम्मच शहद मिलाकर रोज पिएं। ऐसा करने से कफ निकल जाता है। अंगूर के जूस में नमक और काली मिर्च मिलकर पीने से जल्दी फायदा होता है। ध्यान रखें कि हमेशा आप हाइड्रेट रहे। कफ होने की स्थिति में हल्का गर्म पानी पिए, ये आपके गले में बनने वाली कफ की मात्रा को कम करेगा। नींबू पानी या नींबू की चाय पीकर आप खुद को हाइड्रेट रख सकते हैं। और चौथी और सबसे आसान रेमेडी है नमक का पानी। जी हाँ, नमक के पानी से गरारे करें। नमक के पानी से गरारे करने से गले को राहत मिलती है और गले में जमा बलगम साफ होता है। इससे गला साफ होता है और गले में मौजूद सभी कीटाणु भी मर जाएंगे। और आखिरी रेमेडी है हल्दी। गर्म पानी में 1 चम्मच हल्दी मिलाएं। हल्दी में कुरक्यूमिन नामक एक तत्व पाया जाता है। इसमें बहुत ही शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि कफ को पतला करने में मदद करता है।